आज मैं इस नए तरीके से अंडा करी बनाऊंगी। ये बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए अंडा करी बनाना शुरू करते हैं। अंडा करी बनाने के लिए यहाँ पर फ्राई पैन को गरम कर लिए हैं। अब इसमें 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें 2 से 3 कटे हुए प्याज डालेंगे। थोड़ी सी कटे हुए अदरक, 10 से 12 कली लहसुन को छील लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे। 2 हरी मिर्च कटे हुए, सभी को मिला लेंगे। सभी को इसी तरह चलाते हुए 1 मिनट पकाएंगे। फ्लेम को तेज रखेंगे। एक मिनट प्याज को भून लिए हैं। ये देखिए प्याज हल्का सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसमें 4 से 5 कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर को मिला लेते हैं। इसे मिला लिए हैं। 2 से 3 मिनट टमाटर को इसी तरह चलाते हुए भूनेंगे। फ्लेम को तेज ही रखेंगे। तीन मिनट इसे भून लिए हैं। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है, इधर अंडा को फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर 10 से 12 उबले हुए अंडा लिए हैं। सभी अंडा में चाकू से छेद कर लिए हैं ताकि फ्राई करते समय अंडा फटे न। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें अंडा डालकर फ्राई करेंगे। अंडा को तेल में डाल दिए हैं। एक बार में हम 6 ही अंडा को फ्राई कर रहे हैं। अंडा को 1 मिनट के बाद पलट देंगे। फ्लेम को मीडियम रखे हैं। एक मिनट के बाद इसे पलट दिए हैं। इसी तरह पलट कर अंडा को फ्राई करेंगे। इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। जब तक अंडा फ्राई हो रहा है, हम लोग इधर का स्टेप को कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए सभी कुछ ठंडा हो चुका है। अब इसे मिक्सी के जार में रख लेते हैं। सभी को मिक्सी के जार में रख लिए हैं। अब इसका ढक्कन बंद करके इसे पीस लेंगे। सभी कुछ को पीस लिए हैं। अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अंडा का कलर गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे फ्राई होने में 4 से 5 मिनट लगे हैं। तो इसे अब निकाल लेंगे। इसी तरह बाकी बचे हुए अंडा को भी फ्राई कर लेंगे। सभी अंडा को फ्राई कर लिए हैं। अब इस बचे हुए तेल में मसाला को तैयार कर लेते हैं। तेज पत्ता डालेंगे। अब इसमें जीरा डालेंगे हाफ चम्मच।
सभी कुछ जो पीस कर रखे थे अब इसमें डाल देंगे। इसे अच्छी तरह मिला लिए हैं। 2 से 3 मिनट इसे इसी तरह चलाते हुए भूनेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। तीन मिनट इसे भून लिए हैं। अब इसमें सभी सूखा मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर हाफ चम्मच, धनिया पाउडर 1 चम्मच, तीखी लाल मिर्च पाउडर 1/4 चम्मच, जीरा पाउडर 1/4 चम्मच, काली मिर्च का पाउडर 1/4 चम्मच, गरम मसाला थोड़ी सी, नमक 1 चम्मच या फिर आप अपना टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए हाफ चम्मच। सभी मसाला को अच्छी तरह मिला लेते हैं। सभी मसाला को अच्छी तरह मिला लिए हैं। इसे तब तक भूनेंगे जब तक मसाला से तेल न छोड़ने लगे। मसाला अच्छी तरह से भुना चुका है। आप देख सकते हैं मसाला में से तेल छोड़ने लगा है। तो अब इसमें डालेंगे पानी 1 बड़ा कटोरा। वैसे आप अपना ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल सकते हैं। पानी डाल के इसे अच्छी तरह मिला दिए हैं। अब फ्लेम को तेज कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। ग्रेवी में उबाल आ चुका है तो अब इसमें अंडा डालेंगे जो फ्राई करके रखे थे। सभी अंडा को डाल दिए हैं। अब इसे मिला लेते हैं। इसे अच्छी तरह मिला लिए हैं। 3 से 4 मिनट इसे इसी तरह पकाएंगे। बीच बीच में चलाते रहेंगे। ये अंडा करी तैयार हो चुका है। अब इसमें थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती डालकर मिला लेंगे। धनिया पत्ती को अच्छी तरह मिला लिए हैं। अब गैस बंद करके अंडा करी को सर्व कर लेंगे।
ये अंडा करी की रेसिपी आप अपने घर में एक बार ट्राई जरूर करें। ये सभी को बहुत ही पसंद आएगा। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर ले ताकि मेरे आने वाले सारे नई रेसिपी का वीडियो आप सबसे पहले देख सके। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।